Hello everyone, my name is Satyam Chaturvedi and in this video I am going to continue with the chapter number 2 of your NCERT book Beehive of class 9th, and the chapter's name is the Shehnai of Bismillah Khan. In our first part we had covered up to paragraph number 6, and in this video I am going to finish the remaining part of this chapter. So without wasting any time, let's start from the 7th paragraph. When India gained independence on 15 August 1947, Bismillah Khan became the first Indian to greet the nation with his Shehnai. Greet means बधाई देना. तो जब 15 अगस्त 1947 को इंडिया आज़ाद हुआ तो बिस्मिल्लाह खान पहले ऐसे भारतीय थे जिन्होंने पूरे देश को शहनाई बजा करके आज़ादी की बधाई दी थी. He poured his heart out into rag kafi from the Red Fort to an audience which included Pandit Jawaharlal Nehru, who later gave his famous tryst with destiny speech. Means लाल किले पर उनके जो ढेर सारे ऑडियंस मौजूद थे उनमें से एक पंडित जवाहरलाल नेहरू भी थे उस दिन, और उन्होंने अपना पूरा दिल की पूरी ताकत लगा दी या पूरे दिल को झकझोर के बाहर निकाल के रख दिया उस राग काफ़ी को बजाने के लिए. ही वॉज सो मच हैप्पी दैट डे, एंड इन द सेम डे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी फेमस ट्रिस्ट विद डेस्टिनी स्पीच भी दी. राइट. 8th स्टेंजा. Bismillah Khan has given many memorable performances both in India and abroad. बिस्मिल्लाह खान ने बहुत ही मेमोरेबल मीन्स यादगार परफॉर्मेंस दी है. कहाँ पर? इंडिया और विदेश दोनों में. His first trip abroad was to Afghanistan, where King Zahir Shah was so taken in by the maestro that he gifted him priceless Persian carpets and other souvenirs. The King of Afghanistan was not only one to be fascinated with Bismillah's music. And what happened next? बिस्मिल्लाह खान की पहली जो विदेशी परफॉर्मेंस थी वो कहाँ थी? अफ़गानिस्तान में थी, जहाँ पे किंग ज़ाहिर शाह इतने ज़्यादा सो टेकन मीन्स इतने ज़्यादा इम्प्रेस हुए उनसे कि उनकी शहनाई की मास्टरों से इतने ज़्यादा इम्प्रेस हुए कि उन्होंने उन्हें क्या क्या गिफ्ट दिया? प्राइसलेस पर्शियन कारपेट्स, पर्शियन दरियाँ या कारपेट्स, और बहुत सारे कीमती सामान उन्होंने गिफ्ट किया. द किंग ऑफ अफगानिस्तान वॉज नॉट ओनली वन टू बी फैसिनेटेड विद बिस्मिल्लाह's म्यूज़िक. और किंग ऑफ अफगानिस्तान एकमात्र नहीं थे जो बिस्मिल्लाह जी के म्यूज़िक से प्रभावित हुए हों. मीन्स ऐसे बहुत सारे लोग थे जो उनकी शहनाई वादन से बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस रहते थे. फिल्म डायरेक्टर विजय भट्ट was so impressed after hearing Bismillah play at a festival that he named a film after the instrument called गूंज उठी शहनाई. और फिल्म डायरेक्टर विजय भट्ट जो थे वो इतने ज़्यादा इम्प्रेस हुए आफ्टर हियरिंग बिस्मिल्लाह जी को प्ले करते हुए शहनाई को एक फेस्टिवल में कि उन्होंने एक अपनी मूवी का नाम ही रख दिया शहनाई पर, जिसका नाम था मूवी का गूंज उठी शहनाई. ओके. द फिल्म वॉज अ हिट. फिल्म काफ़ी हिट हुई. एंड वन ऑफ बिस्मिल्लाह खान्स कंपोजिशंस, और बिस्मिल्लाह खान जी की एक कंपोजिशन मीन जो उन्होंने म्यूज़िक रची थी, दिल का खिलौना है टूट गया. दिस वॉज द कंपोजिशंस नेम. वो क्या हुआ? टर्न्ड आउट टू बी अ नेशन वाइड चार्ट बस्टर. वो पूरे देश में चार्ट बस्टर हो गया, मीन्स बहुत ज़्यादा हिट हो गया उनका ये कंपोजिशन. राइट. डिस्पाइट दिस ह्यूज सक्सेस इन द celluloid world, Bismillah Khan's ventures in film music were limited to two: Vijay Bhatt's Goonj Uthi Shehnai and Vikram Srinivas' Kannada venture Sanadhi Apanna. I just can't come to terms with the artificiality and glamour of the film world, he says with emphasis. और इसमें क्या कह रहा है कि इतनी ज़्यादा सक्सेस पाने के बावजूद इस दुनिया में बिस्मिल्लाह खान का जो साहस या वेंचर मीन्स उनकी जो जर्नी थी म्यूज़िक में, मूवीज़ से रिलेटेड फिल्मों में, वो सिर्फ 2 मूवीज़ तक सीमित रह गई. एक तो विजय भट्ट की गूंज उठी शहनाई और दूसरा विक्रम श्रीनिवास की कन्नड़ मूवी थी विच वॉज सनाधि अपन्ना. और वो इस बात को बहुत ज़ोर दे करके कहते हैं, ही सेज विद एम्फेसिस मीन्स बहुत स्ट्रिक्टली वो इस बात को कहते हैं क्या? कि आई जस्ट कांट कम टू टर्म्स विद द
आर्टिफिशियलिटी एंड ग्लैमर ऑफ द फिल्म वर्ल्ड, कि जो ये फिल्म की ग्लैमर वर्ल्ड है या चकाचौंध भरा जो जीवन है उसमें मैं आर्टिफिशियली टर्म्स नहीं कर सकता। मीन्स मुझसे कोई ज़बरदस्ती कोई चीज़ करने को कहे मैं उन टर्म्स पे नहीं गा सकता। सो उन्होंने इस बात को बड़ा जोर देकर कहा। 9th स्टैंजा, अवार्ड्स एंड रिकॉग्निशन केम थिक एंड फास्ट, मीन्स उनको धीरे धीरे बहुत सारे अवार्ड्स, और रिकॉग्निशन मीन्स पहचान, ख्याति, उनको रिकॉग्निशन बहुत जल्दी जल्दी और बहुत ज़्यादा मिलने लगा। बिस्मिल्लाह खान became the first Indian to be invited to perform at the prestigious Lincoln Center Hall in the United States of America, और वो एक पहले भारतीय बने जिनको prestigious means सम्मानित, esteemed है ना, ESTEEMED, prestigious means सम्मानित USA के लिंकन सेंटर हॉल में परफॉर्म करने का मौका मिला। He also took part in the World Exposition in Montreal, in the Cannes Art Festival and in the Osaka Trade Fair, और उन्होंने ओसाका ट्रेड फेयर और साथ ही साथ कांस आर्ट फेस्टिवल में भी परफॉर्मेंस दी है। सो वेल नोन डिड ही बिकम इंटरनेशनली दैट एन ऑडिटोरियम इन तेहरान वॉज नेम्ड आफ्टर हिम, और वो अंतर्राष्ट्रीय रूप पे भी इतने ज़्यादा प्रचलित या फेमस हो गए कि तेहरान में उनके नाम का एक ऑडिटोरियम रख दिया गया, और दैट ऑडिटोरियम्स नेम वॉज तहर मौसीक्यू उस्ताद बिस्मिल्लाह खान। सो दिस वॉज द नेम ऑफ द ऑडिटोरियम विच वॉज नेम्ड आफ्टर हिम। ओके, 10th स्टैंजा, नेशनल अवार्ड्स लाइक द पद्मश्री, द पद्म भूषण एंड द पद्म विभूषण वर कन्फर्ड ऑन हिम, और उन्होंने नेशनल अवार्ड्स कौन कौन से जीते थे? पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण से उन्हें सम्मानित किया गया था। कन्फर्ड मीन्स टू प्रोवाइड, ऑफिशियल वर्ड फॉर प्रोवाइडिंग अ डिग्री, लेकिन यहाँ पर सम्मान देने का मतलब उन अवार्ड से है। ठीक है। 11th स्टैंजा, इन 2001 उस्ताद बिस्मिल्लाह खान वॉज अवॉर्डेड इंडियाज़ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड द भारत रत्न, और 2001 में भारत के सबसे बड़े नागरिक अवार्ड, सिविलियन अवार्ड उनको मिला, वो क्या था? भारत रत्न। विद द coveted award resting on his chest and his eyes glinting with rare happiness, he said, all I would like to say is, teach your children music. This is Hindustan's richest tradition. और जब उनको इन अवार्ड से नवाजा गया तो वो बहुत ही नम आँखों से और बहुत ही पेशेंस के साथ उन्होंने सिर्फ एक चीज़ कहा, जब उन्होंने अपनी छाती पे इन बड़े बड़े अवार्डों को लगा हुआ देखा, और वो उनके आँख खुशी के आंसुओं से भरे थे। एंड ही सेड कि ऑल आई वुड लाइक टू से, जो कुछ भी मैं कहना चाहूँगा वो ये कि अपने बच्चों को म्यूज़िक सिखाएं। क्यों? क्योंकि ये हिंदुस्तान की रिचेस्ट ट्रेडिशन, मीन्स यहाँ की सबसे अमीर प्रथाओं में से एक है। मीन्स दिस इज़ द वेरी डीप कल्चर विच विल कैरी ऑन इन फ्यूचर ऑल्सो, जो भविष्य में भी आगे बढ़ती ही रहेगी। इवन द वेस्ट इज़ नाउ कमिंग टू लर्न आवर म्यूज़िक। वेस्ट हेयर मीन्स वेस्टर्न कंट्रीज, मीन्स जहाँ वेस्टर्न म्यूज़िक होती है, लाइक इन फॉरेन कंट्रीज़, यूरोप वगैरह। तो ये कह रहे हैं कि यहाँ तक कि अब हमारी क्लासिकल म्यूज़िक को सीखने के लिए वेस्ट से भी लोग आते हैं। सो वी शुड इनकरेज आवर चिल्ड्रन टू लर्न म्यूज़िक। ओके, 12th स्टैंजा, इन स्पाइट ऑफ हैविंग ट्रेवल्ड ऑल ओवर द वर्ल्ड, इन स्पाइट मीन्स के बावजूद, मतलब पूरी दुनिया में ट्रैवल करने के बावजूद, खान साहब एज ही इज़ फॉन्डली कॉल्ड, फॉन्डली मीन्स प्रेम से या बहुत ही शौक से जो उनको लोग बुलाते थे, क्या बुलाते थे? खान साहब कह के बुलाते थे। इज़ एक्सीडिंगली फॉन्ड ऑफ बनारस एंड डुमराव एंड दे रिमेन फॉर हिम द मोस्ट वंडरफुल टाउन्स ऑफ द वर्ल्ड। मीन्स पूरी दुनिया में सैर करने के बावजूद उनको जहाँ जिस दो शहरों से सबसे अत्यधिक लगाव था, फॉन्ड था, वो था बनारस और डुमराव, और वही उनके दुनिया के सबसे बेहतरीन शहरों में से एक उनकी लिस्ट में शुमार रहा। A student of his once wanted him to head a Shehnai school in the USA, और एक बार उनके एक छात्र ने उनको USA में एक शहनाई के स्कूल का प्रिंसिपल बनने के लिए कहा। एंड द स्टूडेंट प्रॉमिस्ड टू रिक्रिएट द एटमॉस्फेयर ऑफ बनारस बाई रेप्लिकेटिंग द टेम्पल्स देयर, और स्टूडेंट ने ये प्रॉमिस किया खान साहब से कि वो बनारस के जैसी छवि को वहाँ स्कूल में उतार देगा, ताकि वहाँ के नदियों को, वहाँ के मंदिरों को रेप्लिकेट करके, उनकी कॉपी करके। बट खान साहब आस्क्ड हिम इफ़ ही वुड बी एबल टू ट्रांसपोर्ट रिवर गंगा एज वेल। मीन्स खान साहब कह रहे हैं कि क्या वो रिवर गंगा को भी वहाँ ले जा पाएगा?
यू कैन रेप्लिकेट सम सिटीज़ ब्यूटिफिकेशन, बट आप उस शहर को उस पर ओरिजिनल टच दे ही नहीं सकते। एंड दैट इज़ वाई खान साहब वॉज वेरी मच फैसिनेटेड एज वेल एज अट्रैक्टेड विद द सिटी बनारस एंड डुमराव, सो ही रिजेक्टेड टू हेड द शहनाई स्कूल ऑफर्ड बाय हिज स्टूडेंट इन यूएसए। उन्होंने मना कर दिया कि नहीं, मुझे उस स्कूल का प्रिंसिपल नहीं बनना है, क्योंकि जो बात बनारस में है वो और कहीं नहीं होगी, राइट। लेटर ही इज़ रिमेंबर्ड टू हैव सेड, और बाद में उन्हें ये कहते हुए याद किया जाता है कि दैट इज़ वाई वेन एवर आई एम इन अ फॉरेन कंट्री, और इसीलिए जब वो किसी विदेश के धरती पर रहते थे, आई कीप यर्निंग टू सी हिंदुस्तान, मैं पूरी हमेशा हिंदुस्तान देखने के लिए उत्सुक रहता था या उसका वेट करता था। वाइल इन मुंबई, और जब मैं मुंबई में रहता था, आई थिंक ऑफ ओनली बनारस, मीन्स जब वो हिंदुस्तान में रहते थे तो ही वॉज ओनली थिंकिंग अबाउट बनारस एंड डुमराव, और जब वो विदेश में रहते थे तो उनको सिर्फ भारत की याद आती थी। सो ही इज सेइंग कि वाइल इन मुंबई आई थिंक ऑफ ओनली बनारस एंड द होली गंगा, और जब मैं मुंबई में रहता हूँ तो मुझे सिर्फ बनारस और पवित्र गंगा की याद आती है, और जब मैं बनारस में रहता हूँ आई मिस द यूनिक मठ ऑफ डुमराव, तो मैं डुमराव का जो बहुत ही यूनिक मठ था जहाँ पे मैं म्यूज़िक बजाया करता था या शहनाई प्ले किया करता था, उसको मैं मिस करता हूँ। So that is it, the explanation of this chapter. I hope you have enjoyed it. Till then, take care, bye bye. The next chapter will be explained in our another video.